मैं प्रकाश जावड़ेकर भारत के पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन, वन एवं सूचना और प्रसारण मंत्रालय का काम संभालता हूँ। भारत की धरोहर और विचार हमेशा पर्यावरण पूरक रहा। जीवन शैली भी कम से कम खर्चा करो, कम से कम उपयोग करो, संसाधनों को बर्बाद मत करो, यही हमारी संस्कृति सिखाती है। और पूरे फ्लोरा और फौना, सारे पशु पक्षी और पूरे वन हमारे मित्र है, हमारे परिवार का हिस्सा है और इसी को लेकर हम आगे जाते हैं। मुझे लगता है कि यही सीख सभी लोगों को स्वीकार करनी चाहिए।